नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, बीएसएफ एचसीएम का रिज़ल्ट आ चुका है। इसकी टाइपिंग डेट क्या रहने वाली है, कितनी कट ऑफ गई है और कितने नंबर ऑफ़ कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, अगर इसकी कट ऑफ की बात करें तो जर्नल के लिए 86, ईडब्ल्यूएस की 81, ओबीसी की 84, एससी एसटी की 80 से 75 देखने को मिली हैं। 4253 इसके टोटल कैंडिडेट रहे हैं जिनका आगे टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। दोस्तों, अगर इसके टाइपिंग टेस्ट की डेट के बारे में बात करें तो सितंबर के एंड और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में इसका टाइपिंग टेस्ट होने की संभावना है। इसका टाइपिंग टेस्ट ज़्यादा हार्ड नहीं है, 1 से 1.5 महीने की प्रैक्टिस में आप इसको निकाल लोगे। दोस्तों, एक और बात मैं आपको बता दूं, जिस दिन आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसी दिन ही आपका मेडिकल कंडक्ट करवा लिया जाएगा। और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें।